कृषि को निजर सफलतार आदर्श रूपे मानि नहीं एक स्वतंत्र उदाहरण सृष्टि करिबारे अनुगुल जिला छेंडीपदा ब्लॉक अंतर्गत नुआगां ग्रामर युव सफल चाषी रूपे 26 वर्षीय लोकनाथ बेहेरा आज सारा ओडिशा राज्य में परिचित। चाषरू आरंभ करी गोपालन पर्यंत समस्त कार्य अभूतपूर्व सफलता हासिल करिसेंती। आमर परिस्थिति बहुत खराब थिला। एनुअली इनकम भी आमर 1 लाख टंका करि पारु नथिले, किंतु जेबे फार्मिंग को आसिली घुसुरी फार्मिंग रो 5 लाख भलिया इनकम कली। आजिर इंटरनेट जुगरे यूट्यूब रु घुसुरी पालन देखि अनुप्राणित होई आरंभ करिथिले एही व्यवसाय। आज सरकारक प्रोत्साहन रे घुसुरी पालन निमंते प्रारंभिक पर्यायर 10+1 योजना आरंभ करी आज प्राय 50 रु 60 घुसुरी पालन करी व्यवसाय वृद्धि करि परिछन। उन्नत ज्ञान कौशल एवं सरकारक सहायता एक गोपालन घर जहाँ 4 लाख टंका व्यय 1,60,000 टंका सरकारी सब्सिडी बा अनुदान प्रदान करा जाइअछि। घुसुरी मानक उत्तम स्वास्थ्य एवं संपूर्ण हृष्टपुष्ट निमंते ब्लॉक स्तर रे प्राणीपालन समीक्षकक परामर्श द्वारा अनेक फलप्रद होई परिछन। आज घुसुरी पालनरू पाखापाखि 7 रु 8 लाख टंका मिसाई वार्षिक सर्वमोट 13 लाख टंका रोजगार करिपारुछन। निजर परिवारर समस्त भार कांधरे उठाइबा सह आज युव समाज रे कृषिर आदर्श बंचाई रखिबा पाई निश्चित रूपे प्रशंसनीय। सेथिपाई आदर्श चाषी